हेलो दोस्तों, कैसे हो। आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि यदि आपके घर पर फ्रिज है और उससे गंदी स्मेल आ रही है और आप उसको रिमूव करना चाहते हैं। सो गाइज, आज की इस वीडियो में आपको मैं ऐसे 5 टिप्स बताने वाला हूं जिससे आपके फ्रिज से आने वाली गंदी स्मेल बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो चलिए गाइज, शुरू कर लेते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर ले। सबसे पहले गाइज जान लेते हैं कि फ्रिज से बदबू आती क्यों है। सो गाइज, यदि आप कोई चीज़ फ्रिज में ज़्यादा दिनों तक रख देते हो या फिर खाना वगैरह फ्रिज में गिर जाता है या और वो अच्छी तरीके से साफ़ नहीं होता तो उसकी वजह से फ्रिज से बदबू आना स्टार्ट हो जाती है। या फिर आप उसमें मक्खन रख देते हो या फिर लस्सी, खट्टी लस्सी जो कि पहले से ही जिसमें से पहले से स्मेल आ रही हो, आप उसको फ्रिज में रख देते हो। और बहुत से ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनकी वजह से फ्रिज से बदबू आना स्टार्ट हो जाती है। सो गाइज, आज की इस वीडियो में आपको 5 ऐसे टिप्स आपको मैं बताने वाला हूं। तो चलिए गाइज, शुरू कर लेते हैं। उन 5 टिप्स के बारे में बात कर लेते हैं। इनमें से फर्स्ट टिप्स ये है कि आपको खाने का सोडा एक कटोरी में लेना है जो कि आपको पास वाले परचून की दुकान से मिल जाएगा और आपको उसको अपने फ्रिज में रख देना है। इससे क्या होगा कि आपके फ्रिज से आने वाली स्मेल धीरे धीरे से रिमूव हो जाएगी। सो गाइज, उसके बाद आ जाते हैं सेकंड टिप्स। और सेकंड टिप्स है पुदीने का अर्क। जी हाँ गाइस, यदि आप एक कटोरी में पुदीना लेकर अपने फ्रिज में रख देते हैं तो उससे क्या होगा कि आपके फ्रिज से आने वाली स्मेल धीरे धीरे रिमूव हो जाएगी। और क्योंकि गाइस पुदीने में जो बदबू होती है उसको कम करने की अक्षमता मौजूद होती है। और यदि आप ऐसा नहीं करते तो आपको क्या करना है कि पुदीने का अर्क आपको फ्रिज को सफाई करते समय पुदीने के अर्क को यूज़ करना है। उससे भी आपकी जो फ्रिज से आने वाली स्मेल है वो धीरे धीरे से रिमूव हो जाएगी। उसके बाद गाइज आ जाते हैं थर्ड टिप्स पर। थर्ड टिप्स है कॉफ़ी बीन्स। जी हाँ गाइज, यदि आपके फ्रिज से लगातार गंदी स्मेल आ रही है तो आपको क्या करना है कि एक कटोरी में कॉफ़ी बीन्स को लेकर अपने फ्रिज में रखना है। क्योंकि गाइज कॉफ़ी बीन्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं। ये आपके जो आपके फ्रिज से गंदी स्मेल आ रही है आपको उसको रिमूव कर देंगे और आपके फ्रिज से कॉफ़ी की स्मेल, कॉफ़ी की जो महक है वो आना स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद गाइज फोर्थ टिप्स है न्यूज़पेपर। जी हाँ गाइज, यदि आप न्यूज़पेपर को अपने फ्रिज में रख देते हैं तो उससे आपके फ्रिज से गंदी स्मेल आना बंद हो जाएगी। और आपको फ्रिज में न्यूज़पेपर रखते समय आपको एक सावधानी जरूर बरतनी है कि आपको न्यूज़पेपर पर कोई खाने का सामान नहीं रखना है, आपको फल वगैरह उस पर नहीं रखना है। क्योंकि गाइज उसमें जो इंक होती है, जो जो न्यूज़पेपर पर इंक होती है, यदि आपके फलों पर लग जाती है तो हमारी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती। उसके बाद गाइज आ जाते हैं लास्ट टिप्स पर, यानी कि फिफ्थ टिप्स पर। गाइज, यदि आपके फ्रिज से गंदी स्मेल आ रही है और आपसे ज़्यादा परेशान है तो आपको क्या करना है कि आपको नींबू या फिर संतरा वगैरह को काट कर अपने फ्रिज में रख देना है। उससे भी आपके फ्रिज से गंदी स्मेल आनी बंद हो जाएगी। सो गाइज, आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपको सब कुछ समझ आ गया होगा, आपको 5 टिप्स के बारे में पता चल गया होगा कि आपको अपने फ्रिज से आने वाली गंदी स्मेल को कैसे रिमूव करना है। ओके गाइज, यदि आपका अभी भी कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और गाइज, आप यदि ऐसी ही वीडियो और देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लें। ओके गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए टाटा बाय बाय।